में जो आप इस हेडफ़ोन को देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा हेडफ़ोन है जिसे मैं कुछ दिनों से यूज कर रहा हूँ। अगर आप लोग भी इसे यूज करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के में दे दिया है। आप वहाँ से इसे खरीद सकते हैं। काफ़ी अच्छा हेडफ़ोन है जिसे आप लगाकर रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं यूट्यूब पे वीडियो बनाने के लिए। उसमें भी काफ़ी हेल्पफुल होगा और इसमें बहुत ही क्लियर आवाज़ आती है। आप चाहें तो इसे परचेज़ कर सकते हैं।